तो आज की हमारी कंप्लेंट है वेस्टर्न कंपनी का एक ये डिस्प्ले फ्रिज, जो कि ऑन तो है लेकिन कूलिंग नहीं कर रहा। तो इसकी कूलिंग की वजह क्या है? इसकी कूलिंग की वजह ये है कि इसका जो फैन है वो खराब हो चुका है, चल नहीं रहा है, क्योंकि इनके यहाँ पे कुछ हुआ था शॉर्ट सर्किट, जिसकी वजह से ये फैन शॉर्ट हो गया। तो हमने मंगा लिया था नया फैन और इसको तुरंत किया चेंज, और अब ये परफेक्ट कूलिंग कर रहा है। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, और हाँ, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कर देना।